आज हम जा रहे हैं इंडियाज बेस्ट रेस्टोरेंट एंड प्रॉब्ली वन ऑफ द मोस्ट एक्सपेंसिव रेस्टोरेंट्स, दैट्स इंडियन एक्सेंट ऑन लोधी रोड. I've actually been there thrice before, but मैं कभी दिव्या के साथ नहीं गया unfortunately. तो finally दिव्या is getting the opportunity to go to Indian accent. Hello mummy. हम शिज़ू को नहीं जा सकते. हम शिज़ू को नहीं लेके जा सकते. Pets are not allowed. Plus children below 10 years are not allowed. Not allowed शिज़ू. Not allowed. पप्पी मत ले लेना. Bye bye किज़ू. Go go bye to go. बाय गोगो. और हमसे पहले शिज्जू बाहर निकलती है. शिज्जू को लगता है उसको लेके जाएंगे. हाँ गोगू बॉय गोगू नहीं तुम्हें नहीं लेके जा ले चल ही. तुम मम्मा पास रहो अभी. ओ ओ ओ खेती करो हमेशा खेती करो. मेरे को शो खेती चाहिए. As usual दिल्ली ट्रैफिक आज लेकिन कम है. आज थोड़ी कम है because it's already 9:30 in the night and कोटला मुबारकपुर है. And we were coming from Ring Road and we took a left turn on Bhishma Tapa Mark. Meri geography achhi hai. Okay. Sorry. Nahi, you notice ki electrical buses start ho gaye hain ab. That's a good thing. Obviously, they should be started after all. Matlab, government should take measures in order to decrease the pollution in Delhi. It's obviously reaching those levels where it's becoming unsustainable to stay in Delhi and everything. और नीट्यू जी आज फ्रेंड्स मेरे को बताओ कि क्या कहते हैं एनसीईआरटी में दिया हुआ है ये तो कि सीएनजी का आया था दिल्ली में. ये तो आई थिंक दिया हुआ है ना हमारे लास्ट एनवायरमेंटल इश्यूज चैप्टर में. ओ एनोटेटेड है क्या तुम्हारे पास? हां अभी सिर्फ बायोलॉजी एनोटेट हुई है. हां चलो अभी सिर्फ बायो नहीं एनवायरमेंटल इश्यूज तो बायोलॉजी में ही था. ओके मैप्स दिव्या मदान को मैं फाइनली दिस इज़ द फर्स्ट टाइम आई एम टेकिंग आउट फॉर अ कैंडल लाइट डिनर. टेक्निकली इससे पहले नहीं किया ना कभी कैंडल लाइट. नहीं किया है रूम भी किया है और चिकन बना के खुद. नहीं कभी कभी रेस्टोरेंट में नहीं गए हम लोग कैंडल लाइट के लिए. He gave us these small like semi starters free of cost along with some shorba to drink. I think this palate cleansing sort of stuff, right? Divya seems impressed already. How's it? Cheese paratha hai. Bas cheese thoda sa exotic hai halka. Hai to cheese paratha but thoda better cheese paratha. Bite size. Haan, bite size cheese paratha. नहीं इस मुकाम पे नहीं पहुंच सकते तुम भी. So two of my absolute favorite restaurants are Habmor and Indian Accent. Habmor is a typical Punjabi butter chicken khane wala restaurant and Indian Accent is whenever I'm in a good mood and I want to splurge and I want to spend money and have like the it's considered the best restaurant in India. But it's for the ambience, like you can see ambience and everything. It's for the ambience and the overall experience is the best restaurant. Khana butter chicken Habmor ka hi better hai. But I've been to Habmor with Rishabh. I've been to Indian Accent with Rishabh. I've been to Habmor with one of my friends called Abhinav. I've been to Indian Accent with one of my friends called Abhinav. I've been to Indian Accent and Habmor with someone whose name I cannot take here.
एंड फाइनली आई विन टू इंडियन एक्सेंट विद दिव्या एंड होपफुली किसी दिन मैं फिर से हाफ मोर भी जाऊँगा दिव्या किसी By the way, you guys missed this. This is, I don't know, कौन सी meatball, malai meatball, whatever it was. Murg malai meatball. मतलब दिव्या सेट की अगर कोई लड़का एक इंडियन एक्सेंट ला के लड़की को ये खिला दे तो वो पट जाएगी और शादी हो जाएगी. मैं कर लेती, I don't know about other girls, मैं कर लेती. तो मतलब तुम्हारे जो भी दिल्ली वाले लड़कों हो सबके लिए एडवाइस है, जो बंदी पसंद हो उसको इंडियन एक्सेंट लेकर आओ, उसको ये अगर वो चिकन खाती हो तो ये चिकन मीट बॉल मेथी मलाई मलाई मीट बॉल खिलाओ, मुर्ग मलाई मीट खिलाओ एंड लड़की पट जाएगी. दिव्या कॉन्सेप्ट क्रैब के नशे करते हुए, आई कॉन्ट ईट क्रैब बिकॉज आई एम सॉर्ट ऑफ एलर्जिक टू सी फूड. आई कैन नॉट ईट फिश बट नॉट क्रैब एंड अकॉर्डिंग टू दिव्या दिस इज द दिव्या कुछ शब्द बोलेंगे आप? I can eat this every day and I won't get bored. Coming from someone who gets bored very easily. ये मुझसे भी बोरे जाते हैं कभी कभी. ये भी कुछ सोया चाप और कुछ कुछ आया है, खाते हैं वे. चीज़ें लगती बहुत सिंपल हैं यहाँ की बट यार टेस्ट एक्चुअली मतलब इट डिजर्व्स टू बी द मतलब हाबोर का बटर चिकन अच्छा है, नो डाउट अबाउट दैट, बट ऐसे थोड़ा थोड़ा सा ऐसा इंडियन एक्सेंट मारना है तो इंडियन एक्सेंट अच्छा है. तो बहुत सारी डिशेस हम लोग देख नहीं पाए क्योंकि हम लोग खाने से इतने तृप्त थे कि हमें फ़र्क नहीं पड़ रहा था कि उसकी वीडियो बनाएं. हम लोग लीन थे कि खाना ठूसते हैं हम आराम से, अच्छा खाना मिल रहा है खाते हैं. या सो दिस इज द एक्चुअल डिश वी केम फॉर. अभी खाई नहीं है, अभी देखते हैं कैसे आती है. बेसिकली वी वॉच दिस क्या ओके टेस्टेड वीडियो वेयर दे सेड कि मरने से पहले ये एक बार खाना है. सो आई हैड बीन टू इंडियन एक्सेंट 3 times एंड आई नेवर हैड दिस डिश. सो आई हैड दिस फीलिंग यार एक बार आना है यार, 3 times जा चुका इंडियन एक्सेंट फिर भी ऐसी चीज़ नहीं खाई. दैट वॉज द डिश वी एन्जॉयड द मोस्ट. द अदर डिशेज वॉट दे एन्जॉयड आई हैड 2 ऑफ देम, कुछ नहीं बट को लगा कि कुछ ऐसा एक बार आ ही जाते हैं फिर से इंडियन एक्सेंट और दिव्या को भी देखे आ ही जाते हैं इंडियन एक्सेंट. शी डिजर्व्स टू बी विद मी ऑन इंडियन एक्सेंट है ना. तो ये देखो हम लोगों ने अपने दारू नहीं पिए यार, दारू वहीं की वहीं है, हमें पीने ही नहीं मन करा. खाने में इतने नशे हैं कि दारू की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है ना. और मेरे सामने तो वैसे ही इतनी नशीली चीज़ बैठी हुई है कि उनको कोई भी नशा कम पड़ जाए है ना. तो बिल दिखा रहा हूँ देखो, 17,000 का बिल आया है. पेइंग 30% ऑफ इट. ओके 70-30 चलता है ऐसे करना. हाउ इज द बिल? 17,000 का बिल है. Why are you looking so sad? I am paying 30% of it. मुझे पता है कि वो झूठ है बट ठीक है. Okay, actually थक गया, not sad. I'm just sort of overwhelmed by the food and the ambience. नींद आ रही है actually. Food was so delicious that I didn't even finish my wine. चीज़ है. चलो. Let's go. Bye bye.